हेलो दोस्तों, मैं हूं रंजीत और आपका स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल ऑल थॉट्स एटीआर पर। तो दोस्तों, आप लोगों ने थंबनेल पर देख ही लिया है कि ये वीडियो किस टॉपिक पर होने वाला है। तो मैं सीधा आप लोगों को कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने का 3 तरीका बताने वाला हूं। और उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल के सब्सक्राइब बटन को हिट कर दीजिए एवं बेल आइकन को भी हिट कर दीजिएगा, ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को हमेशा मिलता रहे। तो चलिए हम लोग अपने मोबाइल स्क्रीन पर चलते हैं। तो पहला तरीका है कि हम लोग अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेंगे और ओपन करने के बाद में हम लोग यहाँ लिखेंगे यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी। यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी हमारा सर्च किया हुआ है, तो आगे मैं इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद में देखिए हमारा ब्राउज़र ओपन हो गया। उसके बाद में हम लोग आएंगे यहाँ नीचे, स्क्रॉल करेंगे तो नीचे आएगा ऑडियो लाइब्रेरी यूट्यूब। मैं इस पर क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद में थोड़ा सा ये ब्राउजिंग करेगा। ब्राउजिंग होने के बाद में ब्राउज होने के बाद में देखिए हमारा कुछ ऐसा इंटरफेस खोल के आ गया है। मैं इसको थोड़ा सा जूम करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ 3 ऑप्शन आया है। ऊपर में फ्री म्यूज़िक, फिर उसके बाद में साउंड इफेक्ट्स एंड स्टार्ट का है। तो मैं साउंड इफेक्ट पे क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद में देखिए यहाँ दिया है सर्च और फिल्टर लाइब्रेरी। मैं इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद में देखिए ऐसा ऑप्शन आता है। सर्च का ऑप्शन आएगा, ट्रैक टाइटल का आएगा, कैटेगरी का आएगा एवं ड्यूरेशन का आएगा। तो मैं कैटेगरी पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद में हमारा कैटेगरी आ गया तो कि आप लोग किस कैटेगरी का वीडियो बनाना चाहते हैं। हॉरर बनाना चाहते हैं कि कार्टून बनाना चाहते हैं कि भीड़ भाड़ वाली या जानवरों का वीडियो बनाना चाहते हैं। तो हम लोग कार्टून, अभी मैं कार्टून का एक सिलेक्ट करके दिखा देता हूँ। मैं यहाँ से अप्लाई कर दूँगा। अप्लाई करने के बाद में हमारा ये कार्टून वाला अप्लाई हो गया है। उसके बाद में हम लोग जस्ट ये क्रॉस का चिन्ह है, उसके आगे में एक बार क्लिक करेंगे। यहाँ क्लिक कर दिया और क्लिक करने के बाद में हम यहाँ से ड्यूरेशन इसका मतलब कि कम बढ़ा और घटा सकते हैं। तो हम लोग ड्यूरेशन पे क्लिक करेंगे और 10 में इसको लिखकर अप्लाई कर देता हूँ। तो ये 10 सेकंड के आसपास का वीडियो मतलब कि साउंड इफेक्ट आएगा। और आप लोग इसको सुनना चाहते हैं तो कुछ नहीं, यहाँ थोड़ा सा जूम करेंगे और यहाँ इस पर मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद में ये हमारा बजना शुरू हो गया है। इसको मैं बंद कर देता हूँ। अब और डाउनलोड करना है तो इसको थोड़ा सा जूम आउट करेंगे और थोड़ा जस्ट राइट साइड में यहाँ जाएंगे तो डाउनलोड का ऑप्शन है। मैं इस डाउनलोड पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद में देखिए हमारा ऑडियो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। देखिए हमारा नीचे में स्टार्ट हो गया है। तो ऐसे आप लोग इससे आप लोग यूट्यूब लाइब्रेरी से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, एकदम कॉपीराइट फ्री है। क्लिक करने के बाद में और दूसरा तरीका है कि आप लोग प्ले स्टोर पे जाएंगे और प्ले स्टोर पे जाने के बाद में यहाँ लिखेंगे फनी जोक साउंड इफेक्ट और लिखने के बाद में सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद में देखिए ऐसा लोगो आएगा। तो ऐसा फनी जोक साउंड इफेक्ट का लोगो ऐसा है, देख लीजिए आप लोग लोगो। और उसके बाद में मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। आप लोग में डाउनलोड नहीं है तो उसको डाउनलोड कर लीजिएगा। और उसके बाद में ऊपर साउंड बटन पे मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद में देखिए ये हमारा ये सब मेरा ऑडियो है। इसको मैं फ्री में डाउनलोड करके कहीं भी यूज कर सकते हैं। एक दो मैं आप लोगों को सुना देता हूँ। सुन लिया आप लोग, इसको भी मैं सुना देता हूँ। उसके बाद में इसको सेव करना होगा तो सिंपली एयर हॉर्न, इस पर मैं यहाँ क्लिक करता हूँ। यहाँ क्लिक करने के बाद में 3 लाइन बना हुआ है ना, ये 3 लाइन पे मैं क्लिक करता हूँ। उसके बाद में यहाँ से सेव पे क्लिक करेंगे और ये हमारा ऑडियो सेव हो चुका है। इसको मैं सेव करना चाहता हूँ तो इस पर क्लिक करके और सेव पे क्लिक करूँगा तो ये सेव हो जाएगा। इस एप्लीकेशन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। आप लोग जाके वहाँ से इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये रहा दूसरा तरीका। उसके बाद में हम लोग देखेंगे तीसरा तरीका। तो तीसरा तरीका के लिए कुछ नहीं, केवल हम लोग प्ले स्टोर से ही सर्च करेंगे हम लोग नाइजीरियन कॉमेडी साउंड इफेक्ट। क्या सर्च करेंगे? नाइजीरियन कॉमेडी साउंड इफेक्ट। और इसको सर्च करने के बाद में आप लोग एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद में इसको ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद में देखिए हमारा कुछ ऐसा ओपन होता है ये, और इसमें सब ऑडियो आप लोगों को डाउनलोड कर सकते हैं। और मैं एक चला के दिखा देता हूँ, सुन लीजिए। तो आप लोग सुन लिए। उसके बाद में यहाँ से डाउनलोड बटन पे क्लिक करेंगे तो ये हमारा डाउनलोड हो जाएगा। और इसके बाद में इसको डिसमिस कर देंगे और हमारा एक ऐड चलेगा। तो मैं इस ऐड को काट देता हूँ। और भी ऑडियो है नीचे में, आप लोग जो भी डाउनलोड करना चाहते हैं वो डाउनलोड कर सकते हैं। ये पंच है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो सुन लिया आप लोग। और इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो डाउनलोड पे क्लिक करेंगे और यहाँ डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो आप लोग का ये डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। और
इस दोनों एप्लीकेशन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप लोग जाके वहां से आराम से डाउनलोड कर सकते हैं, इधर उधर भटकने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो वीडियो आप लोगों को कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को हमेशा मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।